अब्दुल्ला। अब्दुल्ला कहाँ से है? धोरैया से। धोरैया। बाका धोरैया। अच्छा, बागा धोरैया से। क्या दिक्कत है आप? इधर थोड़ा सा भारीपन लगता था गर्दन में? गर्दन में से। हाँ हाँ। और यहाँ पे थोड़ा यहाँ और पे। थोड़ा सा यहाँ पे। थोड़ा यहाँ या थोड़ा यहाँ। क्या करते हैं आप? वैसे पढ़ाई पढ़ाई करते हैं या पढ़ाते हैं? पढ़ाते हैं। और टीचर है ऐसे? ठीक है। यहाँ कैसा है? वही फेसबुक पे देखे थे। अच्छा। तो हमको अच्छा लगा कि नहीं, और व्यू भी देख रहे थे हाँ। कि अच्छा जा रहा है और देख रहे हैं कि लोग अच्छा रिव्यू दे रहे हैं। अच्छा। तो हम बोले सर के पास जाना चाहिए। अच्छा। प्रॉब्लम है तो वही सर आए थे एक बार पहले। हम्म। तो ये साइड में हमको आराम लगा है। अच्छा, आज आपका दूसरा सिटिंग है? दूसरा सिटिंग है मेरा। अच्छा, एक पहली बार में कितना आराम आया? 50 या 60 70 कितना? 70 की लगा। 70 के बहुत बढ़िया। जी। 20 से 25% बचा हुआ है। जी आपको 3 सीटिंग बोला था आने के लिए। जी ठीक है, ये दूसरा सीटिंग है। जी। फिर अगली सीटिंग एक और आना है। ठीक है। और परहेज कर रहे हैं आप? और हाँ, सोना उठना सही से कर रहे हैं, एक्सरसाइज भी सवेरे करते हैं जो आप बताएं। ठीक। चलिए, आज दिन का दूसरा सीटिंग है दोस्तों। ये पहले ऑलरेडी आ चुके हैं पिछले संडे। इनको टाइम नहीं मिलता है, हम इनको हफ्ते में 3 दिन छोड़ के बुलाए थे। ये हमको बोले थे वीकली में 1 दिन आएंगे। हमने डोंट वरी, काम मात्र 3 सीटिंग लेना है इनको, बाकी ठीक हो जाएगा। और कोई दिक्कत होता है ना? चलिए लेट। सो जाइए एकदम रिलैक्स। तनाव नहीं देना अपने शरीर को। ठीक है, रिलैक्स का मतलब होता है रिलैक्स। अपनी तरह से कोशिश कीजिएगा तो वो टाइट हो जाता है। कोशिश करना ही नहीं, इसमें कोशिश करना हमको होता है, आपको कुछ नहीं करना है, घर में करना है बाकी। खूब पसीना। रिलैक्स। नीचे रख के। हाँ, और थोड़ा नीचे जाइए। बस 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 बस। हाँ ठीक।
ढीला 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 ढीला। हाँ हाँ, ढीला छोड़िएगा तो हो। चलिए उठिए। काय म्हणतो आपलं जीवन आता स्कूल 9 से 3 9 से 3 वीकली खाली संडे छुट्टी। चलिए आप करके कैसा है अभी? फ्री लगता है, अगर फिर लग रहा है जो बचा हुआ था कैसा लग रहा है? वो भी कुछ कवर हुआ। कवर हो गया ना। और एक और सिटिंग आपको आना है बस, ठीक है। और जो घर में बताया हुआ एक्सरसाइज उसको फॉलो अप कीजिए, जी। ठीक है। और जो परहेज बताया है उसको भी परहेज करना है, कम से कम कुछ महीने तक करना पड़ेगा, ठीक है। ओके, थैंक यू। देखा दोस्तों, ये पहले 2 सिटिंग ऑलरेडी इनका हो चुका है, बहुत इनको बेनिफिट मिला है। अगर आप लोगों को भी कोई भी कमर दर्द गर्दन से परेशान है तो आप बिल्कुल संपर्क कर सकते हैं हमारे सेंटर पर। शुक्रिया।